ये बगुला रोज इस तालाब से मछली पकड़कर खाता है। धीरे धीरे तालाब सूखने लगता है और सारी मछलियां मरने लगती हैं। अब तालाब में सिर्फ एक ही जिंदा मछली बचती है। बगुला उस मछली को खाने की बजाय उसे अपने घर ले आता है और उसके लिए एक नया तालाब बनाने लगता है। फिर दूर नदी से पानी लाकर तालाब में डालता है। जैसे ही तालाब पानी से भर जाता है, बगुला उस मछली को लाकर तालाब में डाल देता है। कुछ ही दिनों में मछली ढेर सारे बच्चे देती है और पूरा तालाब मछलियों से भर जाता है। लेकिन एक दिन ये शैतान मगरमच्छ वहां आ जाता है और एक एक करके सारी मछलियां खा जाता है। जब बगुला वापस आकर देखता है तो सारी मछलियां गायब मिलती है। बेचारा बगुला रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया